दुनिया के ऐसे अजीबोगरीब जानवर जिन्हें आप पहली बार देखोगे। सबसे पहले एम्परर तमारिन। यह जानवर सिर्फ 10 इंच बड़े होते हैं, लेकिन इनके मुंह इनके चेहरे से भी बड़ी और इनकी पूंछ इनके शरीर से भी ज्यादा बड़ी होती है, जो ज्यादातर ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। नेक्स्ट एक्सोलोटल। ये कभी भी जमीन तक नहीं पहुंचता और पानी की निचली सतह पर ही टहलता हुआ पाया जाता है। ये पोकेमैन जैसी अजीबोगरीब मछली मेक्सिको की मूल निवासी है। नेक्स्ट पांडा एंट। इन चींटियों के शरीर पर सफेद और काले रोए होते हैं, जिसकी वजह से इन्हें पांडा एंट कहा जाता है। ये सफेद रेशे काफी नोकीले और खतरनाक होते हैं।